अरे कंजूस पापा, मुझे आइसक्रीम खाना है, ला कर दो ना आइसक्रीम। ठीक है बेटा, मैं तुम्हारे लिए जल्दी से आइसक्रीम बना देता हूँ। लेकिन दोस्तों, आप सभी लोग जल्दी से वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों, क्या आप लोगों ने कभी इतनी बड़ी आइसक्रीम खाई है? तो कमेंट करके जरूर से बताना। अरे कंजूस पापा, मुझे एक टॉय चाहिए, वो भी मेरे जैसा। ठीक है बेटा, तुम जो भी बोलो तुम्हारे कंजूस पापा बनाकर दे देंगे तुम्हें। आज मैं इतना बेहतरीन सा टॉय बनाऊंगा जिसे देखने के बाद तो पिंकी तुरंत ही खुश हो जाएगी। अरे पिंकी, देखो ना, मैंने तुम्हारे लिए इतना बड़ा टॉय बना दिया। तुम्हें कैसा लग रहा है ये टॉय?